गांव के खेत के दिल में बंटी एनिमेटेड कहानियों से अपने दोस्तों को मोहित करता है। बंटी की जीवंत कहानी कहने से हवा हंसी से भर जाती है, जिससे उसके दोस्तों को खुशी मिलती है। बंटी की कल्पना चमकती है क्योंकि वह अपनी बातूनी स्वभाव से अपने दोस्तों को व्यस्त रखता है। बंटी अपनी माँ के पास जाता है। उसकी आंखों में एक लालसा है। बंटी पूछता है, माँ मुझे एक पक्षी चाहिए। उसकी माँ सवाल करती है, तुम्हें एक पक्षी की क्या जरूरत है? धूप बंटी के कमरे में आती है, हवा को रोशन करती है। माँ बंटी पर गर्मजोशी से मुस्कुराती है। माँ धीरे से पूछती हैं, क्या तुम भी स्कूल नहीं जाना चाहती? बंटी जवाब देता है, मैं बस थोड़ा और मुक्त होना चाहता हूँ।